ये देखिए कितना बड़ा मछली पकाने के लिए लाता है, लेकिन हाथ जल जाता है उसका। ये मामा को खिलाता है। देखेंगे मामा के आइडिया लगाती है। ओ इसका भी हाथ जला, इसलिए ऐसे नहीं छूना चाहिए। देखिए मामा कितना अच्छा ग्लव्स ला रही है उसके लिए। ग्लव्स लगा के काम करने से हाथ नहीं जलता है और काम आसानी से हो जाता है। देखिए बेबी हैप्पी हो गया, आराम से पकड़ रहा है उसको।